हेलो वेलकम फ्रेंड्स। आज की इस वीडियो में हम DDA-JS से जो कि स्किल टेस्ट इसका दिसंबर में 21 तारीख को हुआ था, तो इसमें हम आज देखेंगे। पहले तो इसमें काफ़ी बच्चों को दिक्कत हुई है। दिल्ली में 4 सेंटरों पे इसका एग्ज़ाम हुआ था, तो सभी जगह कीबोर्ड की दिक्कत थी, पर नोएडा सेक्टर 62 में स्क्रीन स्विच ऑफ की भी दिक्कत आई थी, जो कि काफ़ी बच्चों को देखने को मिली। एग्ज़ाम स्टार्ट होने से पहले स्क्रीन ऑफ हो गई थी उनकी। तो इसके क्वालिफाइंग नेचर के बारे में देखते हैं हम। इसमें टाइपिंग का रिज़ल्ट 2 तरीके से आ सकता है, जो कि DDA ने अभी तक कन्फ्यूजन में रखा हुआ है। एक की स्ट्रोक से, एक वर्ड से। तो अगर हम देखें की स्ट्रोक से, तो 1750 की स्ट्रोक जिसने बिल्कुल करेक्ट किए होंगे वो क्वालिफाई कर जाएगा। अगर 1800 किसी ने किए हैं तो वो मान सकता है कि उसके 50 एरर भी हों, तब भी वो क्वालिफाई कर जाएगा। तो एक तो मेथड ये होता है की स्ट्रोक के बेस पे। अब हम करेंगे दूसरे मेथड की बात। तो इसमें DDA से ट्विटर पे एक बच्चे ने पूछा था कि इसने 1850 ग्रोस स्ट्रोक टाइप किए हैं 10 मिनट में, 7 एरर है, कि क्वालिफाई है क्या डिसक्वालिफाइड। तो DDA ने बताया है इसमें कि टाइपिंग टेस्ट विल बी कैलकुलेटेड ऑन द बेसिस ऑफ वर्ड्स करेक्टली टाइप डिवाइडेड बाय टाइम टेकन। रिजल्ट ऑफ द टाइप टेस्ट विल बी डिक्लेयर्ड शॉर्टली। तो मतलब रिजल्ट भी इसका जल्दी आ जाएगा। और इसके इस मेथड में वर्ड से स्पीड काउंट होगी, क्योंकि इन्होंने बोला है कि बिल्कुल जो करेक्ट वर्ड होंगे उसके अपोन में टाइम लग जाएगा। तो 2 मेथड से रिज़ल्ट आ सकता है। अगर मेथड 1 लग रहा है तो आप मान सकते हैं कि 1750 की स्ट्रोक से जिसने ऊपर करे हैं वो सेफ कैटेगरी में है। अगर वर्ड कैटेगरी लगेगी अगर वर्ड कैटेगरी है तो 2200 से ऊपर होने चाहिए। अब देख लेते हैं इसकी CPT में। तो CPT में 40% मतलब 40 नंबर UR को, 30% SC, 30 ST और 35 OBC। और इसमें 2 साल का बॉन्ड है, ये भी एक फैक्टर रहेगा कट ऑफ को कम करने का, क्योंकि किसी और का कहीं हो रहा होगा तो वो मुश्किल ही आएगा इसमें, क्योंकि 3 साल का बॉन्ड है इसमें। अब हमने एक गूगल लिंक का इसमें डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल रखा है, जिससे कि आप अपना रो डाटा दे सकते हैं कि आपने कितने की स्ट्रोक करे और आपका एग्ज़ाम कैसा हुआ और कितने आपके मार्क्स थे। तो नाम भर सकते हो अपना, कैटेगरी, मार्क्स स्टेज 1 के, और कितने की स्ट्रोक आपने परफॉर्म किए और किस स्टेट से आप बिलोंग करते हो। तो आप इसे सबमिट कर सकते हैं, जिससे कि एक फ़ाइनल कट ऑफ का आइडिया मिल जाए। थैंक यू।